मेरा देश मेरा प्रदेश न्यूज। मांडू से नज़दीक भारूडपुरा के जंगल में अनेकों पत्थरों के बीच एक पत्थर ऐसा कि जिसे ठोकने पर किसी धातु की आवाज़ आती हो, बाकी दूसरे पत्थरों पर ठोकने पर कोई आवाज़ नहीं आ रही है और सिर्फ इस पत्थर पर ठोकने पर जैसे किसी लोहे पर ठोकने पर आवाज़ आती है, ठीक उसी तरह इस पत्थर से आवाज़ आ रही है। राहुल सेन की मांडव से रिपोर्ट। भगा देंगे तो दिक्कत थोड़ी। ठीक है, हम बोले लास्ट में 5-7 हज़ार में हमको फर्क थोड़ी पड़ा। एक भर्ती अपने को लगेगी। जैसा कि आप देख रहे हैं ये धातु की तरह बज रहा है और बाकी दूसरे पत्थरों पर कोई आवाज नहीं आ रही है। पूरा आप देख सकते हैं, पूरा पत्थरों से भरा हुआ है, पूरा पत्थरों से भरा हुआ है। सिर्फ आपको एक ही पत्थर यहाँ पर आवाज करने वाला मिलेगा, इसमें आवाज आ रही है जिस प्रकार आप देख रहे हैं। ये बाकी पत्थरों पर भी ठोक रहा हूँ, इसमें कहीं से भी आवाज नहीं है। इसमें से लोहे की आवाज आ रही है, आप देख सकते हैं। कहीं पर भी ठोकेंगे आप, इसमें लोहे की आवाज आ रही है। इस पत्थर में कहीं भी ठोकिए आप, कहीं भी, जैसे किसी धातु की आवाज आ रही है आपको। और आप किसी भी पत्थर पर ठोकिए, आपको किसी धातु की आवाज नहीं आएगी, सिर्फ आपको इसी में ही आवाज आएगी। आप देख सकते हैं ये पत्थर भारूडपुरा का है। भारूडपुरा घाट जो कि मांडू से 20 किलोमीटर समथिंग दूर है, जंगलों में है। ये वहाँ के जंगलों में घूमते घूमते जब हम आज पहुँचे तो हैं, इतने सारे पत्थर होने के बाद आप देख सकते हैं भारूडपुरा के जंगलों में इतने पत्थर होने के बाद ये पत्थर आवाज़ कर रहा है। मनोज जी, आप भी बताइए किस प्रकार आवाज़ करता है पत्थर। देखिए, सुनिएगा, ये नहीं बजेगा। आप कहीं भी देखिए, आपको बिल्कुल सिर्फ इसी की आवाज़ आएगी। ये पत्थर अच्छे वाला लो।